अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। अच्छा, मैंने आप लोगों के साथ गोमल का एक एयर ड्रॉप शेयर कर दिया था जो कि बाइनांस पे है और इसका कॉइन बाइनांस पर लिस्ट होगा इंशाल्लाह। तो अभी यहाँ आप स्टेक के ऑप्शन पर जाइए और यहाँ स्टेक में आप अपने जो भी लेवल के बर्ड्स है वो यहाँ स्टेक कर सकते हैं। उसके बदले आप विंग टोकन जो है वो आप यहाँ से अर्न कर लोगे। तो ये अभी आज लंच हो गया है और टोटल ये 7 डेज़ होगा और 14 अगस्त को ये ख़त्म होने वाला है, ठीक है। और ये जो कॉइन्स है ना ये डिस्ट्रीब्यूट होंगे और अभी हो गया है, मतलब अभी ये स्टेक आ गया है तो किसी को पता नहीं है, जल्दी कर ले, ठीक है। तो ये आप ज़्यादा से ज़्यादा 6 बर्ड्स को आप इसमें मतलब स्टेक कर सकते हैं और आपका मल्टीपल आप बर्ड्स का जितने भी आपके लेवल है ना वो 19 से हाई होना चाहिए, तब आपको इसके बदले विंग टोकन मिलेगा, ठीक है। अगर इससे कम है तो आपको फिर मतलब विंग का जो वो टोकन दे रहे हैं वो नहीं मिलेंगे। तो ये मैंने मेरे साथ लेवल 3 के 5 थे और लेवल 2 के 1 है, तो इसके मल्टीपल 5 3 15 17 बनता है और वो कहते हैं कि आपके साथ लेवल 19 के होने चाहिए, मतलब मल्टीपल 19 के होना चाहिए। तो मैं इसको करके फिर यहाँ से क्लेम कर लूँगा क्योंकि अभी मेरा ख़ुद नहीं बन रहा। लेवल 19 को जब हो जाएगा ना तब यहाँ से मतलब क्लेम कर लेंगे हम। और अभी अच्छा गेम किस तरह खेलनी है, तो यहाँ पर आपने ड्रॉप पर क्लिक करना है, ठीक है। आपको यहाँ डेली के अभी ये 626 जो मुझे प्लेस है ये मिले हैं और यहाँ X1 X2 X3 मतलब आप जो भी मल्टीपल से ये गेम खेलना चाहते हैं तो आप खेल सकते हैं, जितनी आपकी प्ले हो उसके मुताबिक आप गेम प्ले कर ले। ये मेरा 626 है तो अगर एक एक करके मैं प्ले करता हूँ तो ये बहुत ज़्यादा टाइम लेगा। 626 टाइम मुझे प्ले करना होगा तो मल्टीप्लाई बाई 5 जब कर लूँगा ना तो जल्दी जल्दी मतलब ये मुझे जो अभी दिए गए हैं ना ये तो ख़त्म हो जाएंगे ये फ्लैग, ठीक है। तो इसमें आप जो कॉइन्स अर्न कर लोगे तो यहाँ पर आपने बिंगो पर आना है और बिंगो में आपने एक जो है ना ये आपने मतलब लगाने हैं और ये जब हैच हो जाएंगे ना तो उन मतलब एक से बर्ड्स निकलेगी और फिर उन बर्ड्स का लेवल जितना ज़्यादा हाई होगा तो वो हाई बर्ड्स आपने स्टेक करना है, उसके बदले आपको विन का टोकन मिलेगा। तो ये सब गेम था, गेम किस तरह खेलना है और क्या करना है तो इसके बारे में थोड़ा सा मैंने डिटेल दे दिया और अभी मैं लिंक शेयर करता हूँ तो ज़रूर ज्वाइन कर ले ताकि कुछ ना कुछ आपको मिल सके। और अगर आपने डे 1 से ज्वाइन किया था तो जिस तरह मेरा लेवल 17 है तो मैंने ज़्यादा काम भी नहीं किया है, तो आपका भी मेरे ख्याल में लेवल 19 कम से कम होगा जिसने अर्ली ज्वाइन किया है।